मेरे दोस्तों, ये न्यूयॉर्क का बंदरगाह है। यहाँ हर रोज नई कहानियां लिखी जाती हैं। आओ, तुम्हें अपनी दुनिया दिखाते हैं। हम जैसे नाविकों के लिए ये सफर सिर्फ काम नहीं, जीने का एक तरीका था। दिन गुजरते गए, चारों तरफ सिर्फ पानी और अंतहीन सन्नाटा। फिर एक रात हवा अचानक बदल गई और हमें समझ आ गया कुछ गलत होने वाला है। अटलांटिक का तूफान किसी को नहीं छोड़ता। हमारा जहाज लहरों में डूबता उभरता रहा। उस रात हर एक नाविक की आंखों में बस एक ही सवाल था, क्या हम बचेंगे?